بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد ابن خبیق فرماتے ہیں کہ مجھ سے حضرت حذیفہ مرعشی نے فرمایا کہ چار چیزیں ہیں جن کا لحاظ کرنا چاہیے، تیری دونوں آنکھیں، تیری زبان، تیری خواہشات اور تیرا قلب، یہ چار چیزیں ہیں جن کی حفاظت کرنی چاہیے۔ آنکھوں کی حفاظت انتہائی ضروری ہے، قرآن میں اللہ نے اس کا حکم دیا ہے، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ مومن مردوں کو حکم دے دیجئے، یغضوا من ابصارہم، کہ وہ اپنی آنکھوں کو پست رکھیں، نیچے رکھیں، ویحفظوا فروجہم، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ اور پھر یہی حکم مومن عورتوں کو دیا گیا، قل للمؤمنات، اے نبی آپ کہہ دیجئے، مومن عورتوں سے کہہ دیجئے، اور بات وہی ہے، یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، کہتے ہیں کہ چار چیزوں کی حفاظت، ان میں سے ایک تیری دونوں آنکھیں۔ آنکھوں سے انسان گناہ کرتا ہے تو دل اس کا خراب ہو جاتا ہے اور دل کا ستیاناش ہو جاتا ہے۔ اور پھر دوسری چیز بیان کی، زبان، زبان کی حفاظت، اس لیے کہ زبان بہت گناہ کرتی ہے، آنکھوں سے بھی زیادہ، کانوں سے بھی زیادہ، ہاتھ پیر سے بھی زیادہ۔ آنکھ کا گناہ بھی محدود ہے، کان کا گناہ بھی محدود ہے، ہاتھ پیر کے گناہ بھی محدود ہیں، لیکن زبان کے گناہ بے پناہ۔ اسی لیے ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ روزانہ تمام اعضا زبان کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ تو ٹھیک رہنا، اگر تو ٹھیک رہی تو ہماری بھی خیریت، اور اگر خدا نہ خواستہ تیرے سے غلطی ہو گئی تو پھر ہماری بھی خیر نہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زبان کی حفاظت کتنی اہم ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی کے اس سوال کرنے پر کہ نصیحت فرمائیے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زبان کو اپنے ہاتھ سے پکڑ لیا، انگلیوں سے پکڑ لیا، اور کہا کہ اس کی حفاظت کرو۔ اس پر وہ صحابی کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، کیا زبان اتنی خطرناک ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب کے اندر فرمایا کہ ہاں، انسان کو اونھے منہ جہنم میں ڈالنے والی اس کے سوا اور کون سی چیز ہے؟ یہاں پر لفظ آیا حسائد السنتہم، حسائد السنتہم، لوگوں کی زبان کے حسائد، حسائد کہتے ہیں کھیتی جو کٹی ہوئی ہوتی ہے۔ کھیت جب پورا پک جاتا ہے، تیار ہو جاتا ہے، تو پھر اس کے بعد اس کو کٹائی ہوتی ہے، جب وہ کاٹ کے رکھا جاتا ہے تو اس کو کہتے ہیں حسائد۔ زبان کی کھیتی بھی ہے، زبان بھی کچھ چیزیں نکالتی ہے، جس کا کھیت تیار ہو کر اس کی زبان کی کھیتی کٹتی ہے، وہ کیا ہے؟ کبھی غیبت ہے، کبھی چغلی ہے، کبھی جھوٹ ہے، کبھی کسی پر بہتان ہے، کبھی کسی کو دل دکھانا ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا گناہ اس سے ہوتے رہتے ہیں۔ یہ سارے کے سارے ہیں حسائد السینہ، زبان کی کھیتیاں کٹی ہوئی، یہ انسان کو جہنم میں لے جانے والی چیز ہے۔ اس لیے جب بھی بولے
सोच सोच के बोलो, तोल तोल के बोलो, गौर व फिक्र के बाद में बोलो, बगैर गौर व फिक्र बगैर तोले ना बोलो। ये इंसान को पता नहीं कहां से कहां तक ले जाती है। बाल लोगों के अंदर आदत होती है, बस बकते रहते हैं, बोलते रहते हैं, जो जी में आता है कहते रहते हैं। नतीजा ये होता है कि जुबान से गलत भी निकलता है, सही भी निकलता है, उल्टा भी निकलता है, सीधा भी निकलता है, झूठ भी निकलता है, गीबत भी निकलती है, और सारे गुनाह निकलते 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 इंसान की ये खेती तैयार हो जाती है जो उसको जहन्नम में डाल देती है। इसलिए बहुत अहम है कि अपनी जुबानों की हिफाजत करें, झूठ से परहेज और गीबत से परहेज। गीबत का हाल तो यह है कि जहां दो चार मिल बैठते हैं किसी न किसी की गीबत शुरू हो जाती है। बल्कि बाद उलमा ने तो यहां तक कहा है कि गीबत उलमा की मजलिस की जीनत, यानी उलमा तक इसके अंदर है, उलमा की मजलिसों की जीनत बन गई है। कहीं दो चार बैठ जाएंगे, कभी इसकी पगड़ी उछालेंगे, कभी उसकी पगड़ी उछालेंगे, कभी किसी की बुराई करेंगे, गीबत करेंगे, ये सब कुछ होता रहता है। लेकिन ये हर उलमा की बात नहीं, ये उलमा सू की बात है। उलमा दो किस्म के होते हैं, एक अल्लाह वाले ऐसे जिनके यहां किस्से बयान किए जा रहे हैं, जिनके अकवाल आपके सामने जिक्र किए जा रहे हैं, जो डरने वाले, घबराने वाले, आखिरत की फिक्र वाले, आखिरत की तलब वाले, और एक वो है जो इनसे बेखबर है, न उनके दिल में अल्लाह का डर है न खौफ, जो मुंह में आया बोलेंगे, जो जी में आया करेंगे, जो उनका जी चाहेगा देखेंगे, जो जी चाहेगा सुनेंगे, जो जी चाहेगा करेंगे, और ये उनको जहन्नम में ले जाने के लिए तैयारी हो जाती है। इसलिए फरमाया दो आंखों की हिफाजत और जुबान की हिफाजत। और जैसे कि मैंने इशारा दिया, जुबान के गुनाह बहुत होते हैं, इसलिए बहुत होशियार रहना है। गीबत बिल्कुल ना करो। गीबत ना करने वाला इंसान आज की दुनिया में मैं कहता हूं अल्लाह का वली है। ऐसा माहौल है, ऐसे हालात हैं। मैंने हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी नवर अल्लाह मरकदहू के हालात में, हालात जिंदगी में यह बात पढ़ी कि उनके एक खसूसी शागिर्द जो उनके साथ हमेशा हमेशा रहा करते थे, उन्होंने ये बात बयान की है कि मैं हजर में, वो सफर में सब जगह हजरत के साथ रहता था और एक तवील अरसा हर मौके पर उनके साथ में रहा, लेकिन मैंने कभी उनकी जुबान पर किसी की गीबत नहीं सुनी। कितना बड़ा मकाम है। जो ऐसा हो समझो कि वो बहुत पहुंचा हुआ होता है। और मैं अर्ज करूं आपके सामने कि हजरत मसीहुल उम्मत मौलाना मसीहुल्लाह खान साहब नव्वर अल्लाह मरकदहू, उनकी मजलिसों में और उसके अलावा दीगर मौके पर कई बरस तक मुसलसल रहने, देखने, सुनने, पढ़ने का बड़ा मौका मिला। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी गवाही देता हूं, कभी किसी की बुराई करते हुए किसी के कान आशना नहीं हुए। ये होते हैं अहलुल्लाह, जुबान की हिफाजत करते हैं, झूठ से परहेज करते हैं, गीबत से परहेज करते हैं, किसी पर बहतान से परहेज करते हैं, किसी की बुराई करने से परहेज करते हैं, तमाम चीजों से परहेज करते करते अपने आप को अल्लाह वाला बनाते हैं। और कहां ख्वाहिशात, इंसान के अंदर ख्वाहिशात मचलते रहते हैं, कुछ देखने की ख्वाहिश, कुछ करने की ख्वाहिश, कुछ बोलने की ख्वाहिश, कुछ सुनने की ख्वाहिश। ये ख्वाहिशात इंसान के लिए बहुत खतरनाक चीज होती है, इसी से इंसान तबाही के गार में पड़ जाता है। अल्लाह को ख्वाहिशात वाला बंदा पसंद नहीं, बल्कि ख्वाहिशात पर पाबंदी वाला बंदा पसंद है। अल्लाह चाहते हैं कि मेरा बंदा ऐसा हो जो मेरी मोहब्बत में अपनी आरजुओं को कुर्बान कर दे, जो मेरी मोहब्बत में
अपनी आंखों को बंद कर ले, जो मेरी मोहब्बत में अपने कानों में डांट डाल ले, जो मेरी मोहब्बत में अपने दिल के ऊपर पाबंदी लगा ले, जो बंदा मेरी मोहब्बत और मेरी ख्वाहिश की पैरवी में अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान कर देता है वो अल्लाह के नजदीक सबसे ऊंचा बन जाता है। और इसीलिए कुरान में जगह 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 हवा की मजम्मत है। हवा के माने ख्वाहिश, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी न करो, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी न करो, लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी न करो। जगह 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 कुरान करीम के अंदर ऐसे जुमले मौजूद हैं, वला तत्तबियु अहवाअहुम, वला तत्तबियु अहवाअहुम, अपनी ख्वाहिशात की पैरवी नहीं, किसी और की ख्वाहिशात की पैरवी नहीं, पैरवी तो अल्लाह की करनी है, अल्लाह के हुक्म पर चलना है। ये तीसरी बात। और चौथी बात कहते हैं तेरे कल्ब की हिफाजत। भाई दिल बड़ा नाजुक है, आईने से ज्यादा नाजुक तरीन है। और फिर दिल अल्लाह ने एक ऐसी अजीब और गरीब बनाया, अजीब और गरीब चीज बनाई जो उलट पुलट होती रहती है। चुनांचे एक हदीस में आता है कि कल्ब को कल्ब इसीलिए कहते हैं कि उसमें तकल्लुब होता रहता है। तकल्लुब के माने अदल बदल, उलट पुलट, कभी यूं कभी यूं। और एक हदीस में यह भी आता है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया दिल की मिसाल ऐसी है जैसे कि एक बहुत बड़ा मैदान हो और उसके अंदर किसी परिंदे का एक पर पड़ा हुआ हो और हवाएं चल रही हो। मैदान हो, मैदान में किसी परिंदे का पर पड़ा हो और हवाएं चल रही हो तो क्या होगा पर का हाल? कभी यूं हो जाएगा, कभी यूं हो जाएगा, कभी उड़ के उधर चला जाएगा, उधर की हवा इधर आई तो यूं आ जाएगा, उधर से हवा चलेगी तो इधर और इधर से चलेगी तो उधर। इसी तरह दुनिया के अंदर बड़ी हवाएं चलती रहती हैं, फितनों की हवाएं, ख्वाहिशात की हवाएं, नफसानी हवाएं, शैतानी हवाएं, ये हवाएं चलती रहती हैं। और अच्छी हवाएं भी चलती, नेकी की हवाएं, तकवे की हवाएं, इनाबत इल्लाह की हवाएं, एक तरफ ये चलती है, एक तरफ वो चलती है। ऐसे मौके पर ये दिल जो पर की तरह कहीं होता है वो उलट पुलट होता रहता है। अब हमें कितना इसकी हिफाजत करनी चाहिए कि ऐसी हवा इसे न लगे जो हवा इसे बर्बाद करने वाली हो। इसको यूं समझो आप कि एक चिराग जल रहा है और हवाएं भी चल रही है। हवाओं के मौके पर चिराग जलते रहना आपकी जरूरत है तो आप चिराग की कैसे हिफाजत करते? बाड़ लगा देते हैं, हवा न आए, ये बुझने ना पाए। इसके लिए जो कुछ तदबीरें हो सकती हैं उन सारी तदबीरों को आप इख्तियार करते हैं ताकि हवा के झोंके मेरे इस चिराग को गुल न कर डाले और यहां अंधेरी न छा जाए। बिल्कुल इसी तरह ये दिल जो है एक चिराग है, वो चिराग अल्लाह की मोहब्बत के नूर से जलता रहता है, लेकिन उसी मौके पर शैतानी हवाएं चलती हैं, नफसानी हवाएं चलती हैं, ख्वाहिशात की हवाएं चलती हैं, ये हवाएं चला चलकर उसको बुझाना चाहती हैं। तो अब हमारा फर्ज यह है कि हम उसकी हिफाजत इस तरह करें कि वो बुझने ना पाए, उन हवाओं को आने ना दे अपने पास, ऐसी जगह ना जाए जहां ऐसी हवाएं चलती हो, ऐसा मौका न फराहम करें कि हमारे तक वो हवाएं आ जाएं। इसलिए बहुत हिफाजत करनी चाहिए दिल। अब मैं एक बात बताता हूं, दिल के इस चिराग को जो मोहब्बत इलाही का चिराग है जलता हुआ बरकरार रखना हो और हवाएं से इसको बचाना हो, नफसानी हवाओं से, ख्वाहिशात की हवाओं से, शैतानी हवाओं से, तो क्या करना है? हवा के रास्तों को बंद कर देना। हवा के रास्ते क्या हैं? बहुत बड़ा रास्ता आपकी आंख है,
हवा का झोंका यहां से चलता है, दिल पे जाता है और उसको बुझा देता है। चलते चलते आपने देख लिया वो जो नहीं देखना था, ये चल गई हवा। ये हवा आपकी आंख से गुजरकर दिल तक पहुंचती है और दिल के चिराग को गुल कर देती है। कान एक चिराग का सुराख है जिससे कि हवा बाहर की चलती है और दिल के चिराग को गुल कर देती है। जुबान एक सुराख है जिससे कि यह हवा चलती है और अंदर जाकर गुल कर देती है। हाथ पैर इसके जरिए भी हवाएं चलती हैं और दिल के इस चिराग को गुल कर देती है। लिहाजा क्या करना चाहिए? अपनी आंखों को बंद रखो। इसीलिए बाज़ उलमा ने लिखा फजूल नजर से भी बचना चाहिए। फजूल नजर क्या? ऐसा देख रहा है, इधर देख रहा है, उधर देख रहा है। अरे भाई, जब जरूरत पड़े तब देखना, वरना तो तू अपनी निगाह अपने सामने रखना। क्यों देखता है इधर, क्यों देखता है उधर? इधर उधर देखते रहने की क्या जरूरत है? इधर उधर देखते रहना बिना किसी वजह के ये फजूल नजर है। और फजूल नजर का नुकसान यह होता है कि आदमी कभी फजूल नजर से हराम नजर तक पहुंच जाता है। यानी उसका इरादा तो नहीं होता कि मैं वो गलत चीज देखूं, लेकिन चूंकि निगाह इधर भी उठाता है उधर भी उठाता है, नतीजा होता है कि जो चीज नहीं दिखनी है वो भी उसकी निगाह में आती है, और जब निगाह में आ जाती है देखना शुरू कर देता है। ये फजूल नजर हराम नजर तक उसको पहुंचा देती है। इस तरह अपनी आंखों की हिफाजत, अपने कानों की हिफाजत, अपनी जुबान की हिफाजत। एक दफा हजरत शाह अबरार साहब नव्वर अल्लाह मरकदहू कार में बैठकर कहीं तशरीफ ले जा रहे थे अरब के अंदर। ये वाकया हजरत हकीम अख्तर साहब नव्वर अल्लाह मरकदहू ने जिक्र किया है। वो उस वक्त खुद गालिबन हजरत के साथ मौजूद थे। कहते हैं कि कार में हजरत तशरीफ ले जा रहे थे, सख्त गर्मी पड़ रही थी और कार में एसी ऑन कर दिया गया, लेकिन उसके बावजूद कार में ठंडक नहीं आ रही थी। बराबर गर्मी ही गर्मी, गर्मी ही गर्मी महसूस हो रही। लोग परेशान हो गए, कार में बैठने वाले हजरत भी परेशान हुए, और ड्राइवर जो चला रहे थे कार उनसे कहा कि अरे भाई क्या हो गया कि एसी तो ऑन है लेकिन उसके बावजूद ठंडक नहीं आ रही। तो ड्राइवर ने इधर उधर निगाह की, पीछे भी जरा देखा, और उसके बाद में कहा ये देखिए इधर का दरीचा खुला हुआ है, ये दरीचा बंद कर दो, विंडो बंद कर दो। चुनाचे जो उधर बैठे हुए थे उन्होंने बंद कर दिया। बंद करते ही दो मिनट तीन मिनट ही के बाद कार में ठंडक पैदा हो गई। होता ना, आपको भी तजर्बा हुआ होगा, अगर दरीचे खुले हुए हो, एसी चल भी रही हो, लेकिन उसके बावजूद ठंडक नहीं आती, इसलिए कि बाहर की गर्मी अंदर आती रहती है। जब बाहर की गर्मी अंदर आए तो एसी की ठंडक कहां पैदा हो? एसी की ठंडक को बाहर की गर्मी मार देती है। बहरहाल दो तीन मिनट के अंदर कार में ठंडक आ गई। इस पर हजरत मौलाना शाह अबरार हक साहब नवर अल्लाह मरकदहू फरमाने लगे कि भाई बड़ी इबरत है इस मौके पर, ये जो वाकिया अभी गुजरा इससे इबरत लेने की जरूरत है। और फिर फरमाया कि देखो जब तक दरवाजा दरीचा बंद ना हुआ उस वक्त तक कार के अंदर एसी की ठंडक महसूस ना हुई, इसी तरीके पर कोई आदमी अपने दिल के अंदर ईमान की ठंडक महसूस करना चाहता हो तो उसको कान के दरीचे, आंख के दरीचे, जुबान के दरीचे, हाथ पैर के दरीचे बंद कर देना चाहिए। अगर ये दरीचे खुले रहे ईमान की ठंडक आपको अंदर महसूस नहीं होती। क्या अजीब मिसाल है, क्या बेहतरीन मिसाल है। आप आंख को खुली रखे हुए हो, जो देखना वो भी, जो नहीं देखना वो भी देखते चले जा रहे हो, और ये भी चाहते हो अल्लाह की मोहब्बत की ठंडक में अपने दिल में पा लूं, ईमान की मोहब्बत, ईमान की जो है चाशनी अपने दिल के अंदर में पा लूं,
और मेरे दिल को सुकून मिल जाए, राहत मिल जाए, ये कभी नहीं हो सकता। ये दरीचा आपको जरूर बंद करना पड़ेगा। लिहाजा इन चीजों की हिफाजत। तो कहते हैं कि मुझसे हुज़ैफ़ा मराशी ने बयान किया, ये चार चीजें हैं जिनका लिहाज करना चाहिए। तेरी दोनों आंखें, तेरी जुबान, तेरी ख्वाहिशात और तेरा दिल। अपनी आंखों की हिफाजत करो कि इससे कोई ऐसी चीज ना देखो जो तुम्हारे लिए जायज ना हो। जुबान की देखभाल करो और इससे कोई ऐसी बात ना बोलो कि तुम्हारे दिल में इसके बरअक्स हो, जिसे अल्लाह ताला जानता है। अपने कल्ब पर नजर रखो कि इसमें किसी भी मुसलमान के बारे में बोस, कीना, धोखा ये ना हो। और अपने नफ्स को देखो कि वो कोई नाजायज चीज की ख्वाहिश तो नहीं रखता। जब तक तुम्हारे अंदर ये चार खसलतें पैदा ना हो, तुम्हारे सर पर खाक है, तुम्हारे सर पर खाक है, यानी जिल्लत है, रुसवाई। ये बयान किया हजरत हुज़ैफ़ा ने। इसको याद रखें, जो चीजें बयान की गई हिफाजत वाली, अपनी जुबान, अपनी आंख, अपना दिल और ख्वाहिशात, इन सब चीजों पर कंट्रोल रखें। यह है अल्लाह ताला से तकवा, अल्लाह से डरने वालों का हाल। जो अल्लाह से डरता है वह इस तरीके पर जिंदगी गुजारता है। काजी हुसैन अपने उस्ताद हजरत कफ्फाल के बारे में बयान करते हैं कि अक्सर व बेशतर दौरान दर्स इन पर गिरिया तारी हो जाता था। वो अपना सर उठाते और फरमाते कि हाय, इन चीजों से हम कितने गाफिल हैं जो हमारे साथ होने वाली है। मौत आने वाली है, सवाल व जवाब होने वाला है, उसके बाद कयामत के मैदान में खड़ा होना है, हिसाब और किताब का मरहला पेश आना है, फिर जन्नत है या जहन्नम है, हम इनसे कैसे बेखबर हो गए। ये कहकर वो रोया करते थे। मालूम हुआ कि इस तरीके पर अपने आप को बनाने संवारने की जरूरत है। अल्लाह मुझे भी आपको तौफीक अता फरमाए। वह आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।